था पटना जू, और अब हम लोग चल रहे हैं पटना जू से भूतनाथ की यात्रा पे। भूतनाथ मेरा निवास स्थान है भाई। तो ये जो रोड ट्रिप का ब्लॉग जो हम बनाते हैं ना, असल में ब्लॉग ये नाम का रहता है। बेसिकली यहाँ पे सिर्फ बिजनेस की बातें होती रहती है। पटना जू का पार्किंग जो है ना 80 रुपया लगा, लेकिन हाँ इसमें टाइम बॉन्ड नहीं है। जितना देर आपको गाड़ी लगा के रखे रही है 80 रुपया दे दीजिए। अब रहा सवाल इस जू के बारे में रिव्यू। तो जू के बारे में इतना ही समझिए कि रौनक नाम का चीज़ अब यहाँ नहीं है। जू में किसी भी प्रकार का रौनक ख़त्म हो गया। बड़ा बड़ा पिंजरा है, बोर्ड में जानवर का नाम लिखा है, जानवर का पता नहीं है। कुछ एक हिरन उड़न देखने के लिए लोग इतना मशक्क़त क्यों करेगा। बच्चा लोग का जो घूमने फिरने का रेलगाड़ी सब था तरह तरह का, उसको भी ख़त्म कर दिया गया। अल्टीमेटली कोई अट्रैक्शन नाम का चीज़ नहीं रख दिया पटना जू। इसमें सरकार को चाहिए अट्रैक्शन को ऐड करे। तो कौन आएगा? देखिए पटना यहाँ तो अब तो गाड़ी घुमाने का जगह ही खत्म कर दिया है सब। ये है लेफ्ट साइड में पटना का गोल्फ क्लब। इसके पहले वाले रोड ट्रिप में मैं जो चर्चा का विषय बनाया हुआ था, तो टॉपिक था कि क्यों बिजनेस फ्लॉप करता है। ये बहुत बड़ा प्रश्न है लाइव में। इसमें मैं अक्सर बोलते रहता हूँ कि व्यापार क्यों फ्लॉप करता है। उसके पीछे सबसे बड़ा वजह बताया था मैंने, बहुत सारा वजह है, जिसमें से सबसे मेन वजह है कि लोग बिजनेस शुरू ही करता है कर्ज लेके। और जब कर्ज लेके किसी व्यापार को शुरू किया जाता है तो सर उसकी अवधि बहुत छोटी होती है। इसके पीछे बहुत बड़ा वजह है कि शुरुआती दौर में प्रॉफिट का तो पता नहीं है, क्या प्रॉफिट आएगा नहीं आएगा। लेकिन EMI तो बस जिस दिन से कर्जा लिए उसी दिन से स्टार्ट हो जाता है। यही व्यापार को डुबाने का काम करता है। और जितना भी आप लोग EMI वगैरह कर्जा लेते हैं, 10 लाख ले लिए तो 20,000 रुपया महीना आपको EMI देना पड़ता है। ज़रा सोचिए, 10 लाख ले लिए, ठीक है कोई बात नहीं, ले लिए, मशीन ले आए, कच्चा माल ले आए, लेकिन EMI जो चुकना चाहिए ना, वो मुनाफा से चुकना चाहिए, तब उसका स्वाद बढ़िया लगता है। अगर EMI आप कैपिटल से चुका रहे हैं तो कैपिटल ख़त्म कर देंगे आप। आपने 20 लाख लिया, 10 लाख 12 लाख 15 लाख का मशीन लगा लिया, वो तो डेड स्टॉक में चला गया। रनिंग में क्या रहा? 5 लाख। देखिए आपको कैसे बता रहे हैं, रनिंग में क्या रह गया? 5 लाख। वो 5 लाख का रॉ मटेरियल आप लाए, माल आप बना रहे हैं, माल बनेगा कब, जाएगा कब बाज़ार में? 2-3 महीना तो ऐसे निकल गया। बैंक का EMI अगला महीना ड्यू है, आपको 20,000 दे देना है। मुनाफा तो कुछ आया नहीं कि 20,000 कहाँ से निकाल के आप देंगे। तो आप क्या करेंगे? पूंजी देना चालू करेंगे। और जिस दिन ये नौबत व्यापार में आती है कि जब पूंजी से रीपेमेंट चालू होता है, तो बिजनेस ख़त्म हो जाएगा। सोचने वाली बात है। एक तो रॉ मटेरियल आ गया, वो डेड स्टॉक है, जब तक वो बिकेगा नहीं तब तक वो डेड स्टॉक है। अब बिक के कितना मुनाफा आएगा? 5 लाख रुपया सामान बनाया, 5 का 5 लाख चलिए आप बेच ही देते हैं 2 मिनट में। 1 लाख का प्रॉफिट आप खड़ा कर लेते हैं। लेकिन वो 1 लाख आएगा प्रॉफिट कब तक? जब माल जाएगा, बिकेगा, तब ना मुनाफा आएगा। बिक के पैसा जब नकदी आ जाएगा, यहाँ तो उधारी में तो ऐसे ही
स्थिति चौपट हो जाता है। लेकिन बैंक को उससे मतलब नहीं है। बैंक का 3 किस्त अगर आप नहीं दे दिए तो वो एनपीए हो गया। एनपीए हो गया तो बैंक बोलेगा जानते हैं क्या, पूरा पैसा दीजिए। यानी आपने लिया था 20 लाख, उसको 20 का 20 लाख चाहिए, कहाँ से दीजिएगा? 20 लाख में से तो 15 लाख का मशीन खरीद लिए, कहाँ से दीजिएगा? 5 लाख का कच्चा माल बाजार में माल बना के दे दिए हैं, उधारी में है। बैंक इधर मांग रहा है 20 का 20 लाख और उधर 5 ही लाख बाजार में दाव पे लगा हुआ है। सांप छुछुंदर वाला हाल हो जाता है। इसी में जाके आदमी क्या करता है, फिर कर्ज और लेना चालू करता है। मकान को गिरवी रखेगा, माता या पत्नी का गहना को गिरवी रख देगा, वो भी चला जाएगा पानी में। क्योंकि इधर बैंक को ईएमआई देते रहना है, डर है मेरा लोन एनपीए हो जाएगा। तो ये चीज़ होती है, इसीलिए मैं बोलता हूँ शुरुआती 3 साल कोई भी कर्ज मत लीजिए। और दूसरा, किराए के मकान से कभी व्यापार का शुरुआत मत कीजिए। मतलब अपना घर हो, किराया लगना नहीं है, रिस्क उठा सकता है आदमी। यहाँ से काम स्टार्ट कीजिए। घर अपना होना चाहिए, पैसा जो होना चाहिए वो अपना होना चाहिए, या जिसका भी पैसा हो लेकिन विदाउट इंटरेस्ट का पैसा होना चाहिए। और अगर आप किसी और से लिए हैं तो रिपेमेंट के लिए 5 साल का अवधि मांग लीजिए कि हम आफ्टर 5 ईयर्स ही रिपेमेंट करेंगे, उसके पहले हम रिपेमेंट नहीं कर पाएंगे। अगर इस शर्त को मानते हुए कोई आदमी आपको पैसा दे, वैसा ही पैसा लिया कीजिए व्यापार के लिए, तब आपका व्यापार फ्लॉप नहीं करेगा। बात को समझे? तो ये बिजनेस का मेन फंडामेंटल रूल है। सबसे पहले देखिए, बिजनेस को सीखना कोई किताब नहीं सिखा सकता है। बिजनेस ठीक है, मेरा कॉम्बो पैक है, वो आपको रास्ता दिखाता है, फ्रॉड से बचाता है, ज़िंदगी का 5 साल बचाता है। क्योंकि वो मैन्युफैक्चरर रॉ मटेरियल वाले मालिक लोगों का नंबर दे देता है। यहाँ से आपका बहुत समय, कीमती पैसा बच गया। इतना तो मेरा किताब कर देता है। लेकिन अगर आप सोचिएगा हम किताब पढ़ के बिजनेस कर लेंगे, फिर बिजनेस बिल्कुल प्रैक्टिकल का खेल है। थ्योरी कितना भी हो, जब तक आप पानी में उतरिएगा नहीं, पानी तैरना सीखिएगा नहीं, वही चीज़ है, आपको प्रैक्टिकल करना ही पड़ेगा। मैक्सिमम गाड़ी वाइट ही चलता है। तो क्या समझे ये बताइए, कुछ समझे कि नहीं समझे? कमेंट में लिखिए। मेरे व्हाट्सएप नंबर 9835633059 पे व्हाट्सएप कीजिए। इधर बहुत लोगों का है डिमांड की लाइव कंडक्ट कीजिए। तो कल है 29 तारीख, 29, 30, 31 और 4 दिन बिल्कुल लाइव होगा। 4 दिन कोई ब्लॉगिंग होगा नहीं, इसलिए कि 20 तारीख से ब्लॉगिंग के चक्कर में सब बंद पड़ा है लाइव। बहुत लोगों का प्रश्न, लाइव में एक फ़ायदा होता था, ये लोग क्वेश्चन करते थे, तुरंत आंसर मिलता था। तो 29, 30, 31 और 1 अप्रैल को लाइव होगा। फिर 2 अप्रैल से बाहर का टूर है। टूर में लाइव संभव नहीं होता है। ये जो राइट साइड में है वो बिहार की, बाप रे बाप कितना तेजी से दौड़ रही है।
गई तो बस पैर टूट जाएगा। ऐसा तेजी नहीं दिखाना चाहिए, वो भी बच्चा को लेके दौड़ रही है। रोड में जब रिकॉर्डिंग कीजिएगा ना, कुछ ना कुछ बहुत कुछ कैद हो जाता है कैमरे में। हर गाड़ी में रिकॉर्डिंग फैसिलिटी होना चाहिए। ये पटना के हाई कोर्ट का एरिया है। राइट साइड में हाई कोर्ट और लेफ्ट साइड में वुमेंस कॉलेज है। इसके बाद आएगा वो इनकम टैक्स चौराहा, जहाँ से मैं राइट टर्न लूँगा। समारोह
चाहते हैं तो कॉम्बो पैक लीजिए। कॉम्बो पैक में 10 बिजनेस का किताब है, फैन इंडस्ट्री और किचन इंडस्ट्री से जुड़े हुए। कॉम्बो पैक को लेने के लिए मेरे ही व्हाट्सएप नंबर पे कॉम्बो पैक लिखिए, डिटेल आएगा। कॉम्बो पैक की कीमत है 6,236 रुपये। देखिए इंक्रोचमेंट देखिए, कोई मतलब नहीं है, देखता है पीछे गाड़ी है मुंह घुमा लेगा, देखेगा कि अगर इधर मुंह करेंगे तो फिर ऑटो हटाना पड़ेगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन भी कीजिए। नमस्कार, जय हिंद।